Chef Keush is helping me to cook today. Yeah, sure. You finish your brushy. हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। आज है संडे और हम ब्रेकफास्ट में बना रहे हैं सिंपल फ्रेंच टोस्ट। यस, अभी रुक जाओ, ब्रेड दे दे मम्मा। और सब उठ गए हैं और केयूश का स्विमिंग क्लास भी है, तो जल्दी से वो ब्रेकफास्ट करेगा। जी नहीं, टुडे इज योर स्विमिंग क्लास। और वो स्विमिंग बिल्कुल नहीं करना चाहता। अच्छा ठीक है, अच्छा दीदी's turn to go swimming class. You don't like swimming? Why you don't like swimming? Because I'm scared. Scared? Scared of what? Your teacher is there to teach you, na? Look at me. Why are you scared? Swimming बिल्कुल नहीं करना चाहता है। टीचर कुछ बोलते हैं, वो कुछ करता है और आधे ही लेसन में पूल से निकल के आ जाता है। तो ये है उसका स्विमिंग क्लास का स्टेटस। इट्स ओके, थोड़ा टाइम तो लगता है। येशा ने भी 4 इयर्स से जाना स्टार्ट किया था। इनफैक्ट ये एटलीस्ट पूल के अंदर तो चला जाता है। येशा ने तो पूल के अंदर पैर तक नहीं रखा था जब वो 3 इयर्स की थी, और जब फर्स्ट टाइम हमने उसका स्विमिंग क्लास में एनरोल कराया था। तो थोड़ा टाइम तो लगता ही है और इट्स ओके, पुश करने का कोई फ़ायदा नहीं है। और कल पूरे दिन रेन होती रही और हमने कुछ भी नहीं किया, हम घर पे ही थे। ग्रॉसरी लाने जाना था बट हम जा ही नहीं पाए क्योंकि बहुत ही ज़्यादा रेन हो रही थी। तो आज केयूश के स्विमिंग क्लास के बाद हम ग्रॉसरी जाएंगे। New car? Yeah, he got a big car. Today's your first day going in the blue car. तो ब्लू कार की ये स्टोरी है कि लास्ट वीक एक छोटा सा एक्सीडेंट हो गया था। हमारा कार बैंग हो गया था दूसरे कार के साथ। थैंकफुली विद गॉड्स ग्रेस किसी को कुछ भी नहीं हुआ। लाइक अनुज और येशा थे कार में और वो कुमॉन क्लास से वापस आ रहे थे। एक्चुअली स्नो के कारण रोड बहुत स्लिपरी था और ब्रेक लगाने की बहुत कोशिश करी बट ब्रेक लगा ही नहीं और एक कार रुकी हुई थी, उससे बैंग हो गया। तो थैंकफुली कुछ भी नहीं हुआ, ना उस कार में जो बंदा बैठा हुआ था उसको भी कुछ नहीं हुआ और येशा और अनुज भी बिल्कुल ठीक थे। बट कार थोड़ी सी डैमेज हो गई है, वो 2 वीक्स के लिए ठीक होने गई है, तो उन्होंने एक दूसरी कार दी है जो कि ब्लू इन कलर है और केयूश को लगता है वो हमारी न्यू कार है, तो वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है। स्मॉल बाइट लो फू करके। Okay. See, that red dot is on my nose, and now I look like a clown. Oh! That's so funny. Hello, everybody. I'm clown. Hey, everybody. I'm clown. Baba, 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 baba. It's good. Hello. चलो केयूश, स्विमिंग करना है, ठीक है? पूल से बाहर नहीं आना है आपको। नो, बाय बाय बॉयज।
अभी केयुष और अनुज स्विमिंग क्लास के लिए गए हैं। वो जब वापस आएंगे फिर हम जाएंगे ग्रॉसरीज के लिए। तब तक मैं पूरा किचन क्लीन करूँगी, क्योंकि जब भी आप बाहर जाओ और फिर आओ ना, तो किचन अगर डर्टी रहता है ना तो फिर बिल्कुल मन नहीं करता कुछ भी काम करने का। इसलिए फटाफट से ब्रेकफास्ट के जो भी डर्टी डिशेज हैं उनको क्लीन करूँगी, किचन क्लीन कर लूँगी और मैं और येशा रेडी हो जाएंगे। येशा को कल थोड़ा सा स्टफी नोज था, आज ठीक है, शी इज़ बेटर। किचन क्लीन कर लिया है मैंने और केयुष और अनुज आ गए हैं स्विमिंग करके। I have a prize. तो अभी हम जा रहे हैं ग्रॉसरी शॉपिंग और ये इन्होंने अम्ब्रेला का टेंट बना के रखा है। मैंने सुबह सुबह क्लीन किया और ये इन्होंने क्या किया है। मैंने ग्रॉसरी लिस्ट ऑलरेडी बना ली है। मैं फ़ोन पे ही बना देती हूँ कि कभी अनुज को भी देना पड़े तो मैं अनुज को ट्रांसफ़र कर दूँ। तो फटाफट से जैकेट पहनते हैं और फिर जाते हैं ग्रॉसरी शॉपिंग के लिए। वेदर आज बहुत ही अच्छा है, बहुत ही प्लेजेंट वेदर है। बहुत अच्छी धूप निकली हुई है और बहुत दिनों बाद इतना अच्छा वेदर हुआ है। ये ठंड की धूप इतनी अच्छी लगती है ना, बहुत अच्छी लगती है। और ये है हमारा न्यू कार जो 2 हफ्ते के लिए हमारा है। अच्छा सा कलर लगा मुझे इसका। चलो केश। पहले हम कॉस्को आए, कॉस्को से थोड़ी बहुत शॉपिंग करेंगे, उसके बाद जो नहीं मिलेगा यहाँ पे उसके लिए सुपर स्टोर जाएंगे। Actually, Daddy told me we're going to Costco. ये डैडी और केयुष का फेवरेट स्टोर है कॉस्को। और सैटरडे संडे को कॉस्को बहुत ही ज़्यादा बिजी होता है, पार्किंग बहुत मुश्किल से मिलती है। It's like summer. Yeah, it's nice weather today. He's doing namaste. See, you do namaste to Froggy. Do namaste to Froggy. Like a big one. नमस्ते। मुझे कॉस्को के ये क्रॉकरी सेट इतने अच्छे लगते हैं और ये पता नहीं लास्ट 2-3 वीक से मैं देख रही हूँ। मेरा इतना मन करता है लेने का, बट आई नो मेरे पास ना तो जगह है और ना ज़रूरत है, बट बहुत ब्यूटीफुल है। एंड लुक एट दीज कप्स, कितने प्रिटी हैं। $5.99 a bag. Thank you. You're welcome. Oh, sweet. Hello, how are you? Good, you? Good. Costco favorite free samples. Oh no. It happens. Keush loves free samples, right? You're welcome. कॉस्को का ये फेवरेट पार्ट होता है। लॉट्स ऑफ फ्री सैंपल काउंटर्स होते हैं जिसमें आप फूड टेस्ट कर सकते हो। Mommy, you can buy the food. You can buy या that. एंड अगर आपको अच्छा लगता है तो आप बाय कर सकते हो। ब्यूटीफुल फ्लावर्स एंड वी आर डन। मोस्टली शॉपिंग कॉस्को से हो ही गई है। बस पनीर और थोड़े वेजिटेबल्स लाइक जिंजर, गार्लिक, अनियन, ये सब कुछ रेड अनियन बेसिकली कॉस्को में नहीं मिलता और जिंजर गार्लिक नहीं मिलता, तो उसके लिए सुपर स्टोर या वॉलमार्ट जाना पड़ेगा। अब वेदर अच्छा है तो पार्क में आना तो बनता है। और हमने सेवन फूड से डक फूड का एक बड़ा सा पैकेट लेके कार में ही रख लिया है
और जब भी वेदर अच्छा होता है हम इस पार्क में आते हैं। क्यूट सा डक पॉन्ड है, वहाँ पे फिर हम डक्स को फीड करते हैं और बच्चे भी प्लेग्राउंड में प्ले कर लेते हैं। राइट केयुष? Yeah. It didn't go through the duck. Sorry. और ये बहुत ही ब्यूटीफुल पार्क है, चारों तरफ माउंटेन्स है और बहुत ही ज़्यादा टॉल ट्रीज़ हैं, ब्लू स्काई, और प्लेग्राउंड भी बहुत अच्छा बना हुआ है बच्चों के लिए खेलने के लिए। और यहाँ पे नए घरों की कंस्ट्रक्शन हुई है और बहुत अच्छे प्रिटी घर हैं यहाँ पे। ओह, फ्रोजन, ये पूरा लेक है और ये पूरा फ्रीज हो चुका है और डक्स उस पे वॉक कर रहे हैं। अगर आपने ओल्ड ब्लॉग्स देखे होंगे तो मैंने दिखाया था ये बड़ा सा लेक है और अब ये बिल्कुल फ्रीज हो चुका है और डक्स वॉक कर रहे हैं इस पे। Oh, Grandma, what? Good. अच्छे से पकड़ो, डालो। Go, bye. चलो। I think our food's gonna stay there forever. Watch, Grandma. Ready? Ready? Goodbye. I'm floated. Yeah. No, that's kidding. It's floating. A rock floating. Wait. What is that? Floaties. You want to feed them? Then you feed them. आई विश अब ऐसा ही वेदर रहे, सनी सनी अच्छा सा, ताकि बच्चे प्ले कर पाए। स्प्रिंग ब्रेक भी आ रहा है तो अच्छा वेदर होगा तो फिर हम आउटडोर टाइम स्पेंड कर पाएंगे। Quick grocery haul, some grapes, banana, orange, strawberry, dates, tomato, ये है दही, नानक दही, cheese sticks, पनीर, मलाई पनीर, पालक, spinach, coriander leaves, lettuce, खूब सारी मेथी, ये छोटे वाले बेबी बेल पेपर्स, cucumber, ये छोटे वाले योगर्ट, ये बर्गर बन्स, ये शा को बर्गर खाने थे तो हम घर पे ही बर्गर बनाने वाले हैं, एंड मिल्क। अभी केयुष सो रहा है और लंच में हमने खिचड़ी खाई थी। एक्चुअली ग्रॉसरी स्टोर जाने से पहले ही मैंने राइस और दाल बॉईल करके रख दिया था और वापस आके सिर्फ तड़का लगाया। और खिचड़ी इज़ समथिंग हम सबको बहुत ज़्यादा पसंद है, तो वीक में एक बार ही तो बनता ही है, स्पेशली इनफैक्ट वीकेंड में ही बनता है क्योंकि जल्दी बन जाता है और जल्दी फिनिश भी हो जाता है। स्पेशली केयुष को तो बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंकि उसको ज़्यादा च्यू नहीं करना पड़ता ना, जल्दी से खा लेता है, फिनिश हो जाता है। और उसको नींद भी बहुत ज़्यादा आई हुई थी तो वो खा के सो गया है। और डिनर में मैं फिर से बनाने वाली हूँ चिकन क्विसीडिया। मैं फिर से इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि कल भी मैंने बनाया था और सबको बहुत ज़्यादा पसंद आया था और मेरे पास काफ़ी सारा लेफ्ट ओवर चिकन है तो मैं फिर से वही बनाने वाली हूँ। मैंने फर्स्ट टाइम ट्राई किया था और बहुत ही सिंपल रेसिपी है और सबको बहुत ज़्यादा पसंद आया था। और इंडियन देसी स्टाइल में इसका नाम बताऊँ तो इट्स नथिंग बट चिकन स्टफ्ड पराठा विद लॉट्स ऑफ चीज़। और चीज़ है तो बच्चों को तो पसंद आना ही है, तो आप इसकी रेसिपी देखिए और फिर मुझे बताइए कि आपको कैसा लगा। यहाँ पे मैंने बोनलेस चिकन को छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है, खूब सारा गार्लिक चॉप कर लिया है और फिर ये सारे स्पाइसेस मिक्स करके मैं मसाला बनाऊंगी। तो डालेंगे थोड़ा सा सॉल्ट, पेपर और ये मिक्स्ड हर्ब डाल रही हूँ।
फिर इसमें कलर के लिए डाला है मैंने पैप्रिका, आप कश्मीरी रेड मिर्च भी यूज़ कर सकते हो। और फिर इस मसाले को चिकन में डाल के अच्छे से मैरिनेट करेंगे और 15-20 मिनट्स के लिए रख देंगे। पैन में लेंगे थोड़ा सा बटर और फिर गार्लिक को सॉटे करेंगे। गार्लिक जब अच्छे से ब्राउन हो जाएगा फिर उसमें डालेंगे चिकन और मीडियम फ्लेम पे चिकन को अच्छे से कुक करना है। यहाँ पे रोटी बना रही हूँ मैं, इसको एक तरफ से बिल्कुल पका लिया है और दूसरी तरफ से थोड़ा कच्चा रखा है। और इसके साथ खाने के लिए मैं बना रही हूँ गुआकामोली और आज मैं लेमन डाल रही हूँ। लास्ट व्लॉग में जब मैंने गुआकामोली दिखाई थी तो आप लोगों ने बताया कि उसमें लेमन डालने के लिए उससे टेस्ट भी अच्छा होगा और वो ब्लैक भी नहीं होगा। थैंक यू सो मच टू एवरीवन। मैंने आज लेमन डाला है और उसमें हरी मिर्च भी डाली है और टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आया है। जिस तरफ रोटी कम कुक्ड है उस तरफ थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और दूसरी तरफ फिलिंग स्टार्ट करेंगे। पहले चीज़ डालेंगे, फिर चिकन और फिर ऊपर से थोड़ा सा चीज़ डाल के रोटी को हाफ में फोल्ड कर देंगे। और फिर इसके ऊपर गुआकामोली लगा के खाना बहुत ही ज़्यादा डिलिशियस लगता है। तो देखा आपने, कैसा लगा? बहुत सिंपल है ना। और इसका वेजिटेरियन ऑप्शन भी है, लाइक स्पिनच, कॉर्न और मशरूम का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है। थोड़ा सा सॉटे करो स्पिनच, कॉर्न और मशरूम को गार्लिक के साथ, उसमें काफ़ी सारा मिक्स हर्ब मिला और फिर उसको रोटी में डाल के अलॉन्ग विद चीज़ स्टफ करके बनाओ, बहुत ही डिलिशियस बनता है। ये लंच बॉक्स के लिए भी बहुत अच्छा ऑप्शन है, या फिर कभी आप ट्रैवल के लिए जा रहे हो, रोड ट्रिप पे जा रहे हो, या फिर पूरे दिन बाहर रहने वाले और आपको साथ में कुछ स्नैक्स कैरी करना है बच्चों के लिए, तो ये अमेजिंग ऑप्शन है। ओह, लॉट्स ऑफ थिंग्स यू हैव इन योर स्टोर। सो इट्स अ ग्रोसरी स्टोर और अ टॉय स्टोर और व्हाट? It's a grocery store. Grocery store. Okay. So can I buy something? Yeah, so you could use that. Okay, so I'll pick some. Oh, that's a watermelon. Yeah. Okay. It's all for me now. Would you like a bag? Yes, please. How much money? $4. It's $4. Wow, your grocery store is so cheap. Okay, that's my card. Okay. Okay, thank you. Bye. Have a nice day. Bye. Bye. ये हमारा फेवरेट गेम है, ग्रोसरी स्टोर प्ले करना। In Edmonton, we will play grocery store all day. हाँ, एडमिंटन बहुत छोटी थी येशा, तब से हम प्ले करते हैं ये। और येशा को रोल प्ले जो होता है ना, चीज़ें लाइक इनैक्ट करके प्ले करना, वो सब बहुत ज़्यादा पसंद है। और केयुष का फेवरेट है फायर ट्रक प्रिटेंड करके, वो खुद फायर ऑफिसर बन जाता है और कुछ भी उसका फायर ट्रक बन जाता है। उसका बस एक ही गेम है, या तो वो पुलिस ऑफिसर बनेगा या तो फायर ऑफिसर बनेगा और यही प्रिटेंड करता। केयुष उठ चुका है और अभी मैं जा रही हूँ चाय बनाने। आज मैं बहुत ज़्यादा रिलैक्स्ड हूँ, जो कि मैं संडे इवनिंग को रहती नहीं हूँ, क्योंकि मंडे और ट्यूसडे दोनों दिन येशा की छुट्टी है, पीडी डे है उनके स्कूल में। यहाँ स्कूल्स में टीचर ट्रेनिंग्स एंड वर्कशॉप्स एंड ऑल होते हैं और मंथ में
लाइक 2-3 मंथ्स में एक बार ही ऐसा होता है, 1 और 2 डेज की छुट्टी होती है बच्चों के लिए, तो वो है नेक्स्ट 2 डेज। तो कल मॉर्निंग में बिल्कुल रश आवर्स नहीं होने वाले हैं, इसलिए मैं थोड़ा रिलैक्स्ड हूँ। तो होप आपने आज का ब्लॉग एंजॉय किया होगा। तो एंजॉय किया तो आपको पता है क्या करना है, आपको थम्स अप देना है, और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया और यहाँ तक देख लिया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। वो रेड कलर का जो बटन है उसको क्लिक ज़रूर करना, बिल्कुल फ्री है। सब्सक्राइब कर लीजिए और जल्दी से मेरे हैप्पी होम का हिस्सा बन जाइए। बेल बटन पे क्लिक कीजिए और इंस्टाग्राम पे फॉलो करना, और मैं आपसे मिलूंगी बहुत जल्दी। टिल देन यू टेक केयर, हैव फन, एंड एज ऑलवेज कीप मेकिंग लॉट्स ऑफ मेमोरीज। बाय बाय।